भाई यूएस ईरान युद्ध तो चल ही रहा है, उधर खामेनी को मार दिया है, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी ईरान ने ताबड़तोड़ मिसाइलें दागी हैं, ठीक है। युद्ध जो है रुकने का नाम नहीं ले रहा था, लेकिन अभी कुछ देर पहले की खबर थी कि ईरान ने सीज फायर के लिए एग्री कर दिया है ओमान के थ्रू। अभी क्या हुआ है कि इजराइल ने फिर क्या कर दिया, उसकी आड़ में लेबनान पर अटैक कर दिया, और लेबनान में एक राजनीतिक पार्टी है हिजबुल्ला, जो कि एक पैरामिलिट्री ग्रुप भी है। इजराइल उसको आतंकवादी संगठन मानता है, तो उसके ठिकानों पर उसने मिसाइल दाग दी। अब लेबनान को मिल गया मौका कि भाई खामेनी को तुमने मारा है और हम पे मिसाइल भी तुमने दाग दी, अब हम युद्ध करेंगे तुमसे। तो मुझे तो ये लगता है कि यार ये वर्ल्ड वॉर 3 में कन्वर्ट हो जाए। इस आड़ में यूएस ईरान युद्ध की आड़ में अब इजराइल लेबनान पर अटैक कर रहा है।